बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं डॉक्टर मोहम्मद मुस्तफ़ा आपको अपने यूट्यूब चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है मुख्तलिफ़ मौसमियाती बीमारियाँ जैसे कि फ़्लू, कफ़ और बुखार वगैरह। इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि इनको होम्योपैथिक मेडिसिन के थ्रू कैसे ट्रीट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो से आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम फीवर की जो मेडिसिन है उनकी सिम्टम्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हमारी मेडिसिन है एकोनाइट नैप। इसमें पेशेंट को तेज़ बुखार होता है, बेचैनी होती है, मरीज़ को प्यास ज़्यादा लगती है और मरीज़ जो है वो पानी ज़्यादा पीना चाहता है। मरीज़ का चेहरा सुर्ख हो जाता है, उसको सर्द हवा लगने से तबीयत में जो ख़राबी महसूस करता है। इन अलामात की जो इनिशियल स्टेज है वो इनमें आप एकोनाइट देंगे तो पेशेंट को काफ़ी बेहतरी महसूस होगी। तो अब हम इसकी बताते हैं कि इसको कैसे आपने यूज़ करना है। तो इसको आप एकोनाइट 30 लें और उसको 10-10 बूंद आधे कप पानी में मिक्स करके सुबह दोपहर शाम मरीज़ को पिलाएंगे तो इंशाल्लाह मरीज़ काफ़ी अच्छा बेहतर महसूस करेगा। तो जो नेक्स्ट हमारी मेडिसिन आ रही है वो है बैप्टीशिया। अब इसकी सिम्टम्स हम देखते हैं। इसमें मरीज को भूख और प्यास के साथ बुखार होता है। जब पेशेंट खाना खा लेता है तो उसका जो बॉडी टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है। मरीज को बेचैनी होती है और वो बिस्तर पर आराम से नहीं लेट सकता। जब मरीज का जो बॉडी टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है तो मरीज ज्यादा बातें करनी शुरू कर देता है। इसको बदबूदार इसहाल भी साथ आते हैं और बाज़ औक़ात तो मरीज को जो है वो बेहोशी तक की नौबत आ जाती है। तो इसको हम बताएंगे कि बैप्टीशिया को आपने कैसे यूज करना है। आप बैप्टीशिया 30 को लें, इसको 10-10 बूंद आधे कप पानी में मिक्स करके मरीज को सुबह दोपहर शाम पिलाएं। या बैप्टीशिया 200 की जो है वो आप 5 कतरे सुबह 5 शाम आधे कप पानी में मिक्स करके मरीज पिलाएंगे तो इंशाल्लाह काफ़ी बेहतरी महसूस करेगा। इसके बाद हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है जो वो बेलाडोना है। इसकी सिम्टम्स में ये है कि मरीज का चेहरा सुर्ख हो जाता है और जो मरीज का बॉडी टेम्परेचर है वो हाई हो जाता है। इसमें मरीज को प्यास की कमी होती है। मरीज जो है वो पानी वो बहुत कम उसको तलब महसूस होती है। मरीज जो है वो खामोश लेटा रहता है। इस मेडिसिन की जो टॉप की अलामात हैं, इसके साथ मरीज के सर दर्द होता है, चेहरा की धड़कन महसूस करता है और पेशेंट थोड़ा सा मुशक्कत तलब काम करने से जो है उसका जो बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाता है या वो अगर धूप में चलता है तो फिर भी उसका जो बॉडी टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है और मरीज को बुखार महसूस होता है। बताएंगे कि बेलाडोना को आपने कैसे यूज करना है। तो बेलाडोना को आप 30 पोटेंसी में लें, 30 CH में, तो 10-10 कतरे आधे का पानी में मिला के मरीज को सुबह दोपहर शाम पिलाएंगे तो इंशाल्लाह काफी बेहतरी महसूस होगी। या बेलाडोना 200 की डोज आप लें, इसको आप 5 कतरे सुबह 5 शाम आधे का पानी में मिक्स करके पिलाएंगे तो इंशाल्लाह मरीज काफी बेहतरी महसूस होगी। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है वो है जेल्सीमियम। इसमें पेशेंट का चेहरा जो है वो गहरा सुर्ख कलर का हो जाता है और सर दर्द मरीज को ऐसी महसूस होती है जो कि गर्दन के पिछले हिस्से से शुरू होता है। इसमें प्यास नहीं होती और मरीज जो है वो खामोशी से लेटा रहता है। तो इन सिम्टम्स के जो मुताबिक आप जेल्सीमियम यूज करें। तो इसको आप ऐसे यूज करें कि जेल्सीमियम 30 को आप लें और इसको भी आप वैसे ही 10-10 बूंद आधे का पानी में मिक्स करके 3 दफा दिन में पिलाएंगे तो मरीज को जो है वो इन अलामात में काफ़ी बेहतरी महसूस होगी। और इसके अलावा आप जेल्सीमियम की जो है वो हाई डोज भी आप दे सकते हैं जैसे कि 200। इसमें मरीज को आप जेल्सीमियम 200 की एक ही डोज इनमें दें। 5 कतरे 2 गूंद पानी या आधा कप पानी लें तो इसमें मिला के मरीज को पिला दें तो इंशाल्लाह जो है मरीज को काफ़ी अफाका महसूस होगा। जेल्सीमियम के बाद हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। इसमें मरीज को बेचैनी के साथ बुखार होता है जिसमें मरीज पानी जो है वो ज्यादा मिकदार में पीता है। मरीज को कमजोरी और लर्जा महसूस होता है, ताकत की कमी महसूस होती है, सर्दी महसूस करता है जैसे उसके जिस्म में खून की जगह ठंडा पानी जो है वो आइस वाला पानी वो वेन्स में फ्लो कर रहा है। और अगर मरीज किसी गर्म चीज को छू लेता है तो उसको ऐसे फील होता है जैसे उसके बदन में कोई जैसे कि उबलता हुआ पानी या कोई बॉइलिंग वाटर जो है वो इस तरह का जो है वो फीलिंग करता है कि जैसे बॉइलिंग वाटर जो है उसके वेन्स में से गुजर रहा है। तो इन सिम्टम्स के मुताबिक अगर आप पेशेंट को आर्सेनिक एल्बम आप तजवीज़ करें तो उसको आर्सेनिक एल्बम दिन में 3 बार
तो इंशाल्लाह मरीज़ को काफ़ी बेहतरी महसूस होगी। अब हमारी जो नेक्स्ट मेडिसिन है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, वो है ब्रायोनिया। इसमें मरीज़ को ऐसा बुखार होता है जिसके साथ पेशेंट को खुशक खांसी होती है। सारे बदन पर मरीज़ को जो है वो पेन महसूस होता है। मरीज़ खामोशी से लेटा रहता है और मज़ीद किसी से बात करना वो पसंद नहीं करता। इसमें प्यास की ज़्यादती हो जाती है, लेकिन पानी मरीज़ ज़्यादा मिकदार में पीता है और पानी का जो गैप है पीने का वो ज़्यादा हो जाता है। पसीने की ज़्यादती होती है। इस जो मेडिसिन को आप ब्रायोनिया 30 को आप आधे कप पानी में 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर, 10 शाम आधे कप पानी में मिक्स करके पिलाएंगे तो इंशाल्लाह मरीज़ जो है वो काफ़ी बेहतर फील करेगा। इसके अलावा आप ब्रायोनिया 200 की जो है वो डोज दे सकते हैं। इसको आप आधे कप पानी में 5 कतरे सुबह, 5 शाम, ये दिन में 2 बार पिलाएंगे। इसको आप कंटिन्यू रखें तो इंशाल्लाह मरीज़ जो है वो काफ़ी बेहतर हो जाएगा, जल्दी बेहतर हो जाएगा। अब हम जो नेक्स्ट मेडिसिन डिस्कस करेंगे वो है यूपेटोरियम। ये इस किस्म के बुखार में ज़्यादा मुफीद होती है, जिसमें बुखार के साथ पेशेंट को वोमिटिंग या कै मतली वगैरह महसूस होती है। मरीज़ को पहले सर्दी महसूस होती है, बॉडी में गहराई तक दर्द महसूस करता है। ये इसको ऐसा दर्द फील करता है जैसे उसको जिसको वो दबाने से या जिस्म को जो है वो जो है ना वो पुश करने से उसको बेहतरी महसूस होती है। प्यास जो है वो होती है, लेकिन पानी का जायका मरीज़ को या तो उसका नमकीन जायका आता है या आयली जायका उसको महसूस होता है। इसमें नज़ला ज़ुकाम भी होता है जिसके साथ छींकें आती हैं, बलगमी खांसी होती है और पेशेंट के बदन पे जो है वो खुश्की होती है। तो अगर आपको ये सिम्टम्स नज़र आएँ तो आप पेशेंट को यूपेटोरियम आप दे सकते हैं। इसमें यूपेटोरियम 30 आप पेशेंट को आधे कप पानी में मिला के 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर, 10 शाम को आप पिलाएं तो ये आप जो है वो 15 से 20 दिन आप कंटिन्यू रखें तो पेशेंट को जो है वो काफ़ी बेहतरी जो है वो दिन ब दिन बेहतरी आएगी तबीयत में। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट मेडिसिन वो है एक बायोकेमिक ग्रुप से ताल्लुक़ रखती है जिसका नाम है फेरम फॉस। ये जो बायोकेमिक साल्ट है ये सोजिश वाले बुखारों के पहले दर्जे में काफ़ी अच्छा जो रिज़ल्ट देती है। इसकी जो हाई डोजेज हैं जैसे कि आप 30 CH में या 200 में या से अबाव जो हैं, जो पुराने बुखार हैं उन हालतों में ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट देती है। अगर आप बायोकेमिक फॉर्म में लेंगे तो 6x जो है वो आप वो फेरम फॉस लें तो आप 4 टैबलेट सुबह दोपहर शाम मरीज़ को पानी के बगैर ऐसे ही चूसने के लिए दें तो इंशाल्लाह जो बेहतरी होगी। इसके अलावा आप हाई डोजेज में भी आप इसको 30 या 200 डोज में भी दे सकते हैं। खांसी के लिए हमारी पहली मेडिसिन है वो है एकोनाइट नैप। इसको अब इनकी सिम्टम्स जो हम लेंगे, एकोनाइट नैप को हमने बुखारों में भी डिस्कस किया है। अब हम खांसी में इसकी सिम्टम्स लेते हैं कि पेशेंट को कैसी खांसी होती है। इसमें पेशेंट को खुशक खांसी होती है, पेशेंट के गले का वर्म होता है, उसको जो गला घुटने का एहसास महसूस करता है और मरीज़ को बेचैनी सी महसूस होती है, सांस रुक रुक के आता है, पेशेंट जो है वो ऊंचा ऊंचा खांसी करता है। इसके बाद हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है फास्फोरस। ऐसी खांसी होती है जो गर्म से ठंडे कमरे में जाने से पेशेंट को होती है या किसी गर्म टेम्परेचर से जब वो पेशेंट कूल टेम्परेचर में जाता है तो उसको खांसी होती है। ज़्यादा बातें करने से, खाने पीने से वो खांसी ज़्यादा होती है। या पेशेंट अगर बाईं तरफ करवट लेके लेटता है तो पेशेंट की जो है वो बुरी हालत होती है। तो आप फास्फोरस जो है आप उसको तजवीज़ करें। तो फास्फोरस को आपने कैसे लेना है कि फास्फोरस 30 में लें, 30 CH आप 10-10 कतरे आधे का पानी में मिक्स करके सुबह दोपहर शाम पिलाएं तो इंशाल्लाह काफ़ी बेहतरी होगी। इसके साथ साथ आप जो है वो पेशेंट को परहेज़ वगैरह भी तजवीज़ करें कि वो कोई भी तली हुई अशिया या इस तरह की जो बाज़ार की चीज़ें हैं वो उनसे परहेज़ करें। तो जो हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है वो है एपिकॉक। इसमें पेशेंट की जो है वो ऐसी खांसी होती है, उसमें पेशेंट को खांसी के साथ उसको वोमिटिंग या कै मतली वगैरह हो जाती है। खांसी ऐसी उसको शदीद होती है, अगर बच्चा खांसी करे तो बच्चे का रंग जो है वो खांसी करते करते वो नीले रंग का हो जाता है। तो आप देखेंगे कि बच्चे का जो चेहरे का कलर है वो नीला हो गया है। खांसी के साथ उसको चमकदार जो है वो फ्लूइड, जिसको आप रेशा या बलगम कह लें, वो आता है। तो अगर आप ये सिम्टम्स देखें तो आप पेशेंट को एपिकॉक 30 की डोज दें। बच्चे को ये डोज तजवीज़ करेंगे
तो आप बच्चे को 5 कतरे आधे कप पानी में मिक्स करके, या जितना वो पानी पी लेता है 2 घूंट 1 घूंट, उसमें आप 5 कतरे मिलाएं और उसको सुबह दोपहर शाम मिक्स करके उसको पिलाएं तो इंशाल्लाह काफ़ी बेहतरी होगी। तो ये तो थी जो मेडिसिन हमने कफ के वो रिलेटेड डिस्कस की हैं, इनको कैसे आपने लेना है ये बताया है। अब जो हम नेक्स्ट जो है वो मेडिसिन डिस्कस करेंगे वो है फ्लू के बारे में, क्योंकि आजकल के मौसम में ये फ्लू काफ़ी जो है वो आम हुआ है, क्योंकि सर्दियों का मौसम चल रहा है जिसमें बच्चे या जो बुजुर्ग हैं हमारे वो सर्व हो रहे हैं सर्दी की वजह से। तो इसके लिए जो हमारी मेडिसिन पहले आ रही है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, जिसकी सिम्टम्स लेंगे वो है आर्सेनिक एल्बम। ये नज़ला जुकाम के लिए एक बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाली मेडिसिन है। ये तकरीबन 95% जो फ्लू के केसेस हैं इनमें जो क्योर करती है जिनको नज़ला जुकाम वगैरह होता है। इसकी अलामात ऐसी होती हैं जैसे कि इसकी नुमाया अलामात में पेशेंट को ऐसी बेचैनी होती है जिसके थोड़े थोड़े वक्फे के बाद पेशेंट पानी पीता है लेकिन थोड़ी मिकदार में पीता है। पेशेंट को छींकें आती है, नाक से उस तेज़ मवाद निकलता है। अगर ऐसी अलामात पाई जाएं तो आप जो है वो पेशेंट को आर्सेनिक एल्बम 30 पोटेंसी में आप दें तो बेहतर रहेगा। पेशेंट को आप 30 पोटेंसी में 10-10 कतरे सुबह दोपहर शाम आधे कप पानी में मिक्स करके पिलाएं तो इंशाल्लाह काफ़ी बेहतरी होगी। इसके अलावा जो हमारी नेक्स्ट मेडिसिन आ रही है वो है एलियम सिपा। ये उस किस्म के फ्लू में जो बेहतर काम करती है, जिसमें फ्लू के साथ पेशेंट को छींकें आती हैं, नाक से या आंखों से पानी का अखराज होता है, पतला पानी आता है। अगर आप इस तरह की अलामात देखें जिसके साथ पेशेंट को नज़ले के साथ छींकें आती हों या आंखों से पानी का सा पतला मवाद जो है पानी निकलता है, बल्कि आंखों से पानी का अखराज होता है और नाक से पानी जैसा फ्लूइड का अखराज होता है, ये कंडीशन देखें तो आप पेशेंट को एलियम सिपा वो आप दें। एलियम सिपा आपने कैसे लेना है वो आप ऐसे करें, एलियम सिपा 30 CH पोटेंसी में लें तो पेशेंट को जो है वो 2-2 घंटे के बाद। इसके अलावा हमारी नेक्स्ट मेडिसिन जो आ रही है वो है डलका मारा। और डलका मारा की सिम्टम्स कुछ इस तरह के हैं। ये एक्यूट फॉर्म में एक बहुत ज़्यादा बेहतर नताइज देने वाली मेडिसिन है, ख़ुसूसन तर मौसम में ये अच्छा रिजल्ट देती है। जैसे कि आजकल जो सर्दियों का मौसम है वो चल रहा है तो इस मौसम में ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट देती है। तो आप डलका मारा को लें, आप 30 CH पोटेंसी में डलका मारा 10 कतरे आधे कप पानी में सुबह दोपहर शाम मिक्स करके पिलाएं तो ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगी। इसके बाद जो हमारी लास्ट में आ रही है मेडिसिन वो है इन्फ्लुएंजियम। ये जो है वो अगर आप बाकी जो फ्लू की मेडिसिन बताई हैं बेहतर नताइज ना दे सकती हों तो आप इन्फ्लुएंजियम जो है वो उसको दें तो मरीज़ जो है वो काफ़ी बेहतरी महसूस करेगा। ख़ुसूसन इसको जो 200 पोटेंसी में आप इसको 5 कतरे सुबह 5 शाम को पेशेंट को पिलाएंगे तो इंशाल्लाह काफ़ी बेहतरी होगी। और ये अगर वबाई मौसम हो जैसे कि फ्लू या नज़ला ज़ुकाम का जो वबाई हालत में जो मौसम होता है वो हो तो आप इसको एज ए प्रिवेंटिव के तौर पर भी दे सकते हैं। तो आप जो ऐसे मौसम में आप इसको प्रिवेंटिव के तौर पे देंगे तो जो पेशेंट है या कोई भी जो नॉर्मल आदमी है वो फ्लू जैसी जो बीमारी है उससे बचा रहेगा। तो ये तो थी आज की मेडिसिन जिसमें हमने मुख्तलिफ़ मौसमियाती बीमारियां जैसे कि खांसी, नज़ला ज़ुकाम और बुखार के बारे में डिस्कस किया और उनकी सिम्टम्स और उनसे रिलेटेड जो मेडिसिन वो बताई हैं। तो ये तो थी आज की मेडिसिन जिसमें हमने मुख्तलिफ़ मौसमियाती बीमारियां जैसे कि खांसी, नज़ला ज़ुकाम और बुखार के बारे में डिस्कस किया और उनकी सिम्टम्स और उनसे रिलेटेड जो मेडिसिन वो बताई हैं। उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के बारे में आपको पता चलता रहे। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।